इस प्रकार आपको ये रिंग फिटिंग कर लेना है। दोस्तों रिंग फिटिंग करने के बाद में आपको क्या करना है, अभी आपको पिस्टन इसके अंदर डालना है, तो पिस्टन को यहीं पे नीचे ही डाल देना है, ठीक है, कि ऊपर से इस तरफ से आएगा नहीं, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, इसको उल्टा करेंगे इस प्रकार, ठीक है, इसको उल्टा कर देंगे। ये उल्टा करने के बाद में आप ये रिंग फिटिंग करना है। तो दोस्तों इसके ऊपर थोड़ा ऑयल लगा देंगे, ऑयल लगाने के बाद में आपके उल्टा डालना है, ठीक है। किस प्रकार आप जिसको रिंग फिटिंग करेंगे ना, इसको इस प्रकार डालेंगे, ठीक है, और अपन यहाँ ब्लॉक के ऊपर लगाएंगे ना, ठीक है, यहाँ पर लगाएंगे तो वापस इसका मुँह सीधा कर देंगे। अभी इसको उल्टा फिटिंग करेंगे। दोस्तों इस प्रकार आपको ये रिंग फिटिंग कर लेना है, ठीक है। ये रिंग फिटिंग हो गया। थोड़ा थोड़ा ऊपर से इसको इस प्रकार आपको फिटिंग कर लेना है। ये फिटिंग करने के बाद में आपको क्या करना है, इसको अच्छी तरह से यहाँ से साफ सफाई कर लेना है और थोड़ा सा टूप लगा देना है, जो अपन बोन टाइप टूप कहते हैं वो लगा देना है और इसके ऊपर फिटिंग कर देना है। इसको भी यहाँ से साफ सफाई कर लेना अच्छी तरह से, थोड़ा टूप लगा देंगे। इस प्रकार आपको ये थोड़ा थोड़ा टूप लगा देंगे। दोस्तों ये टूप लगाने के बाद आपको क्या करना है, थोड़ा क्रेन के ऊपर ऑयल देना है, ठीक है, इस प्रकार, ठीक है। क्रेन के ऊपर ऑयल दे देना है और स्केप के ऊपर भी ऑयल दे देना है और थोड़ा इसके ऊपर भी ऑयल डाल देना है, इस प्रकार, ठीक है। ये क्या है, थोड़ा लुब्रिकेट रहेगा, क्रेन एकदम सूखी नहीं चलेगी, ठीक है। तो उसके बाद में आपको अभी फिटिंग कर देना। अब क्या करना है, इसको सीधा कर देना डायरेक्ट, ठीक है। अभी मेरे एक हाथ से हो नहीं रहा है तो मैं इसको कोशिश करता हूँ मैं आपको दिखाने की, नहीं होता तो आप इसको इसके अंदर रख सकते हैं। इस प्रकार आपको यह फिटिंग कर देना है। दोस्तों लगा दिया है और साथ में एक क्रेन का भी आपको ध्यान रखना है, क्योंकि ये क्रेन का मुँह है, देखो ये ना यहाँ पर इस जगह क्रेन को टॉप के ऊपर रख करके सीधा ऊपर रख करके आपको ये पिस्टन अंदर लगा देना है, ठीक है। और उसके बाद में ये केप, ठीक है, ये केप भी लगा देना है। दोस्तों इस प्रकार आपको ये फिटिंग करना है, ठीक है। और फिटिंग करने के बाद में आपको जैसे अपन ये बोल्ट लगाते हैं ना कनेक्टेड लोड का, इसको टाइट कर देना है। ये कनेक्टिंग का बोल्ट है, इसको अच्छी तरह से टाइट कर देना है। यहाँ पर, ठीक है, दोनों साइड से ही टाइट कर देना है और टाइट अच्छी तरह से करना है। और अपने यहाँ पर इस बेरिंग की चाल भी रहना चाहिए और टाइट भी हो जाना चाहिए, इस प्रकार। दोस्तों ये बोल्ट टाइट करने जो अपने कनेक्टिंग का बोल्ट है वो टाइट कर दिया है, ठीक है। अभी इसको ये लॉक पत्ती है, लॉक पत्ती से लॉक कर देंगे, ठीक है, इस साइड से भी और उस साइड, दोनों साइड से लॉक कर देंगे। लॉक करने के बाद में ये बोल्ट है अपने 6 बोल्ट है, ठीक है, ये 6 बोल्ट राउंडिंग है, इसके 6 बोल्ट को टाइट कर देंगे। दोस्तों ये 1 नंबर का वाल है, 1 नंबर यहाँ पर देखो ये मार्क रहा है, ठीक है, और दूसरा के जो वाल है इसके वाल के ऊपर ये देखो ये मार्क है, ठीक है। तो इसको अपन थोड़ा बहुत ऑयल लगा के इसके अंदर लगा देंगे, ये दोनों मार्क सेम हो गए। और इसी प्रकार ये दूसरा वाल, इसको भी थोड़ा बहुत ऑयल लगा करके, ठीक है, और घुमाते हुए अंदर डाल देंगे, ठीक है, ये ऑटोमेटिक चला गया। इस प्रकार आपको यह फिटिंग कर देना है। उसके बाद में आपको अच्छी तरह से साफ़ सफाई करके, जैसे मान लो अभी ये स्टैंड है जो अपने टेपिट चिड़ी की है, ठीक है, तो उसको यहाँ पे रख लेंगे और ये वाले इसके यहाँ पे रख देंगे, ये वाले यहाँ पे रख देंगे। अब मैं दिखाता हूँ आपको, इस प्रकार, ठीक है, इस प्रकार आपको रख देना है, ठीक है। अभी आप फिटिंग करेंगे ना तो आपको क्या करेंगे, जो भी अपने वो ये स्प्रिंग हो गई, ठीक है, ये तो बाद में फिटिंग करेंगे, पहले ये स्प्रिंग और ये लॉक जो भी है इसके ऊपर ये फिटिंग करेंगे, ठीक है। तो मैं भी ये फिटिंग कर लेता हूँ और फिर बाद अपने को ये लॉक डालना है, जो ये छोटे छोटे लॉक है ये यहाँ पे लगेंगे, ठीक है। तो मैं ये दोनों वाल फिटिंग कर लेता हूँ। इस प्रकार आपको ये फिटिंग कर लेना है, ठीक है, ये अच्छी तरह से हो जाता है। इस मान लो अपन प्लास से इस प्रकार इसको दबाएंगे ना तो ये ऑटोमेटिक नीचे चला जाएगा और अंदर से ये लॉक सेट कर दो, ऑटोमेटिक सेट हो जाता है। ये इसको प्रेस करना पड़ता है, ठीक है, ये स्प्रिंग को अच्छी तरह से दाब से प्रेस करना पड़ता है तभी लॉक सेट होता है। अभी दोनों लॉक सेट हो गया, सेट होने के बाद में आपको ये हटा लेना है, ठीक है, और ये हटाने के बाद में आपको इस प्रकार चेक कर लेना, ये अपना कंप्लीट हो गया, ठीक है।
ठीक है। इस प्रकार आपको ये फिटिंग करना है। दोस्तों ये वाल फिटिंग होने के बाद में आपको अच्छी तरह से इसको साफ़ सफाई कर लेना है, ठीक है। अच्छी तरह से साफ़ सफाई कर करके फिर बाद में इसके ऊपर आपको रख देना है। के ऊपर गैस किट लगाना ज़रूरी है, ठीक है। ये गैस किट लगा दिया है, ठीक है। ये गैस किट लगाने के बाद में आपको ये फिटिंग करना है। ये हो गया फिटिंग, ठीक है। अब इसके चारों तरफ से ग्राउंड के बोल्ट लगा देंगे, ठीक है। ये 18 नंबर के बोल्ट लगेंगे, ये बोल्ट लगेंगे और ये नीचे के बोल्ट भी लगेंगे, ठीक है। इस प्रकार ये सभी बोल्ट टाइट कर देना है और एक बोल्ट ये ऊपर भी है, उसको भी टाइट कर देना है। दोस्तों अब ये अपने जो टेपिड चिड़ी रोड होती है उसको इस प्रकार फिटिंग करना है, ठीक है। इसको अभी देखो ये 3 होल है यहाँ पे, ये देखो यहाँ पर, ठीक है। ये होल है जो एक मक्खी लगी हुई थी वो इससे बड़े वाले व्हील के साइड में रहेगा, तो इसको यहाँ पे इस प्रकार आप फिटिंग कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे 13 नंबर के बोल्ट लगा देना है। दोस्तों इस प्रकार ये फिटिंग कर देना है, ठीक है। ये 13 नंबर बोल्ट को टाइट कर देंगे। दोस्तों अब ये जो पुश रॉड की पाइप है, ठीक है, इसको फिटिंग करेंगे तो किस प्रकार करेंगे। अभी अपन क्या करेंगे, इसको पुश रॉड को दबाएंगे, ठीक है। दबा करके इसको इस प्रकार, ठीक है, ये दबा करके इसके जो अपने ऊपर हेड के ऊपर जो ये वाल लगा है इस पर पाइप को लगा देंगे। दोस्तों ये रॉड डायरेक्ट आएगी नहीं, तो इसको अपन ये बोल्ट लूज़ किया है, लूज़ करने के बाद में ये रोड फिटिंग होती है, पहले ये डायरेक्ट फिटिंग नहीं होती है। तो दोस्तों ये रोड फिटिंग कर लिया, अब ये ऊपर के और ये सभी बोल्ट टाइट करना है, ठीक है। पहले हमें डायरेक्ट लगा दिया, इसलिए वापस खोलना पड़ा, तो आपको ये डायरेक्ट नहीं लगता। ये पहले इसको यहाँ पर या तो कुछ पाना या इस पाना डाल दो और ये बोल्ट लूज रख करके फिर बाद में इसको यहाँ फिटिंग कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों ये प्लेट लगा दी गई है, ठीक है। ये प्लेट लगाने के बाद में आपको क्या करना है, जो अपने डीजल पंप पता है वो फिटिंग करना है, ठीक है। इस प्रकार लगा देंगे। दोस्तों अभी एक हाथ से हो नहीं रहा है, तो मैं अभी इसको फिटिंग कर लेता हूँ। आपको यहाँ पर रख करके, ठीक है, और ये 2 बोल्ट लगाना है, ठीक है। एक बोल्ट ये है, एक बोल्ट ये है, ठीक है। ये दोनों बोल्ट लगाना है। दोस्तों ये पंप फिटिंग हो गया है, ठीक है। और ये पंप फिटिंग करने के बाद में नोजल लगाएंगे इस प्रकार। दोस्तों इस प्रकार ये नोजल लगा देना है। दोस्तों ये नोजल लगा दिया, ठीक है। ये दोनों बोल्ट है, ठीक है, दोनों को अच्छी तरह से बराबर कसना है, ठीक है। एक बोल्ट ये टाइट करके एक बोल्ट ये टाइट, ऐसे नहीं करना, बराबर चूड़ी इसके अंदर कसना, ठीक है। और इसके बाद में अभी ये मैं साले से लगा देता हूँ, रेगुलेटर लगा देता हूँ, ठीक है। उसके बाद में ये ऊपर टेपिड चिड़ी वो लगाएंगे, ठीक है। दोस्तों ये साइलेंसर लगा दिया है, ठीक है। अभी अपने को ये टेपिड चिड़ी पहले चेक कर लेना कि ये अच्छी तरह से लगाई नहीं, तो आप क्या करेंगे, इस टेपिड चिड़ी को ये हैंडल घुमाएंगे, ठीक है। तो ये चिड़ी ऊपर नीचे होगी, देखना। इस प्रकार ये ऊपर नीचे होगी ना, तो अभी आपको पता चल जाएगा यहाँ चिड़ी बराबर लग चुकी है, ठीक है। फिर बाद में अपने को ये टेपिड चिड़ी का ये स्टैंड लगा देना है, इस प्रकार, ठीक है। दोस्तों इसका एक पैकिंग भी है, वो पैकिंग लगा करके मैं अभी ये इस प्रकार रख देता हूँ, ठीक है। दोस्तों ये चिड़ी बराबर अपने जगह में सेट हुई है नहीं है, वो अभी आपको चेक करना है, ठीक है। ये देखो ये इसके होल के अंदर सेट हो गई। इसी प्रकार इस चिड़ी को चेक कर लेना, ठीक है। दोनों बराबर अपने स्थान पर जगह पर रहनी चाहिए। तो दोस्तों उसके बाद में ये 4 बोल्ट है दोनों तरफ, ठीक है। ये 4 बोल्ट लगा देंगे। दोस्तों ये जो अपने डीजल टैंक स्टैंड होती है वो भी लगा दिया इस 4 नटों के अंदर, ठीक है। अब ऑयल डाल करके और आपको स्टार्ट करना है, ठीक है, और कुछ नहीं करना है। ये अपना
कंप्लीट स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, इसी प्रकार आप अपने घर पर ये इंजन फिटिंग कर सकते हैं। दोस्तों, आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दें। धन्यवाद। राम राम।